चलिए दोस्तों बात करते हैं एक और नए क्वेश्चन के बारे में। इस क्वेश्चन में एग्जामिनर ने कहा अ मैन बॉट एन ओल्ड टाइपराइटर फॉर ₹1200 एंड स्पेंड ₹200 ऑन इट्स रिपेयर। ही सोल्ड इट फॉर ₹1680 80 हीज प्रॉफिट परसेंटेज। यानी एग्जामिनर ने क्या कहा कि उसने 1200 रुपए का टाइपराइटर खरीदा पुराना, और उस पर 200 रुपए से रिपेयर कराने में लगा दी। यानी टोटल जो खर्चा हुआ उसका 1200 प्लस का 200, यानी कि टोटल उसे जो पड़ा वो आपका वो 1400 रुपए का पड़ा। यानी 1400 रुपए में उसने उसको खरीदा, फिर रिपेयर कराने के बाद उसने 1680 में उसे बेच दिया। तो यानी 1400 रुपए में खरीदा, 1680 में बेच दिया। इन दोनों का अंतर निकालेंगे तो अंतर आएगा मेरे पास में 280। 280 अपोन में जितने खरीदा था वो अमाउंट नीचे होगा, इनटू में 100 करेंगे, ये इससे कट जाएगा, 14 28, यानी कि 20%। जो उसे प्रॉफिट हुआ वो 20% का प्रॉफिट हुआ। यानी कि ऑप्शन जो मेरे पास में ए होगा वो इस क्वेश्चन के लिए करेक्ट होगा। आई होप आप सभी क्वेश्चन समझ में आया होगा।